दोस्तों एक शेर पेड़ के नीचे सो रहा था, तभी अचानक एक हिरन उछलता हुआ जाता है और शेर की नींद खुल जाती है और वह शेर हिरन को पकड़ने जाता है। शेर जैसे ही हिरन को पकड़ने जाता है लेकिन हिरन उछल जाता है। शेर काफी देर तक कोशिश करता है लेकिन हिरन पकड़ में नहीं आता है और फिर वह शेर एक पेड़ पर बैठ जाता है और हिरन को पकड़ने की कोशिश करता है और वह इस बार शेर हिरन को पकड़ लेता है लेकिन हिरन शेर को उछालता हुआ नीचे गिरा देता है। उसके बाद शेर एक बड़े से पत्थर के पीछे छुपकर हिरन को पकड़ने जाता है और वह हिरन शेर को देख लेता है। तभी शेर भी हिरन की तरह उछलता है और उछल उछल कर हिरन को पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन आगे जाकर एक खाई में गिर जाता है और एक सूखे पेड़ पर अटक जाता है। तभी पेड़ की डाली टूट जाती है और शेर नीचे पेड़ की छाल को पकड़ता हुआ धीरे धीरे नीचे आ जाता है। वह पेड़ की छाल शेर के मुंह पर चिपक जाती है और फिर मुंह से छूटकर शेर के पैर पर चिपक जाती है, जिसके बाद शेर हिरन को पकड़ने जाता है और ढलान में फिसलता हुआ एक खाई में गिर जाता है और एक पत्थर के नीचे दब जाता है। दोस्तों ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।